नमस्कार दोस्तों, वेदांत मेडिसिन में एक बार फिर से आपका तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे चेस्ट एंड कोल्ड टेबलेट के बारे में। बहुत ही ये अच्छा सा टेबलेट है दोस्तों। और ये टेबलेट दोस्तों एक ही पत्ता में 10 टेबलेट आती है। और इसकी एमआरपी का बात करें तो इसकी एमआरपी 70 रुपया है। फरवरी 2025 में बना है और एक्सपायरी डेट है जनवरी 2027। और कंपनी का बात करें तो सिप्ला प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इसे खुद बनाती है। बहुत ही अच्छा सा कंपनी दोस्तों, आप इसे यूज़ करके देखें। और ये टेबलेट दोस्तों आपके किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा। आप वहाँ पर जाके इसे परचेज कर सकते हैं। और देखेंगे दोस्तों इसमें क्या क्या दिया गया है। इसमें दोस्तों फिनाइलफ्राइन 10 mg दिया गया है। सेट्रिजिन आपको 5 mg दिया गया है। पैरासीटामोल प्लस एसिटामिनोफेन 325 mg इसमें दिया गया है। चेस्ट एंड कोल्ड टेबलेट कई दवाओं से दोस्तों मिलकर बना है, जो जुकाम के लक्षणों जैसे कि नाक का बंद होना, नाक से पानी का आना, बार बार छींक का आना, बार बार सर्दी का होना, गले में बार बार खराश का होना, खांसी का होना, शरीर में जकड़न का होना, बुखार का शरीर में होना, माथे में भारीपन का होना, सर में दर्द का होना। तो इन सब परिस्थितियों में दोस्तों इस टेबलेट का आप उपयोग कर सकते हैं। ये सभी बीमारियों में ये टेबलेट काफ़ी कारगर है और असरदार है। ये टेबलेट दोस्तों गाढ़े बलगम को पतला करने में काफ़ी मदद करता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। इससे सांस अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। आप दोस्तों इस टेबलेट का उपयोग कर सकते हैं। जैसे इस टेबलेट का उपयोग दोस्तों, ये टेबलेट दोस्तों बच्चों के लिए नहीं है, ये बड़ों के लिए है। इसका उपयोग दोस्तों आप एक टेबलेट सुबह नाश्ता करने के बाद और एक टेबलेट रात में खाना खाने के बाद सोने से पहले एक टेबलेट आप ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा टेबलेट है दोस्तों, आप इसे उपयोग करके देखें। कम से कम इसका उपयोग 5 दिन तक करें, अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। जैसे फीवर में भी डॉक्टर इस टेबलेट को लिखते हैं। इसमें सब कुछ दिया गया है, सेट्रिजिन है, सब कुछ दिया गया है, फिनाइलफ्राइन है, आपको पैरासीटामोल दिया गया है, एसिटामिनोफेन दिया गया है। और इस साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे दोस्तों, ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को मिला नहीं। फिर भी शरीर में सुस्ती का होना, नींद का आना, जी का मितलाना, उल्टी जैसा महसूस होना, सर में दर्द का होना, धड़कन का बढ़ना, तो इन सब लक्षण यदि दिखे तो दोस्तों कृपया अपने डॉक्टर से जाके संपर्क करें। कोई भी मेडिसिन लेने से पहले दोस्तों कृपया अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। उसके बाद कोई भी मेडिसिन का आप उपयोग करें तो अच्छा रहेगा आपके लिए। और यही बताना था दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।